सबसे पहले ये लड़की अपने होठों पर लिपस्टिक लगाकर एक पुतला बैठा देती। अब ये कुछ ऐसा लग रहा है जैसे कोई होठों पर कलर कर रहा हो। इसके बाद ये लड़की अपने पति की दाढ़ी पर छोटे छोटे फूल लगा देती है और कुछ पुतलों को भी खड़े कर देती है। अब ये कुछ ऐसा लग रहा है जैसे कई सारे लोग वैलेंटाइन मना रहे हैं। इसके बाद ये लड़की अपने चप्पलों पर नारियल के पेड़ लगा देती और 2 पुतलों को बैठाकर थोड़ा सा पानी डाल देती। अब ये कुछ ऐसा लग रहा है जैसे ये लोग समंदर के आसपास बैठे, लेकिन लास्ट वाला तो आपका दिमाग हिलाकर रख देगा। पर वो देखने से पहले आपके सामने 2 चीज है, दूध और शराब। आप किसको पसंद करोगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। याद रहे ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। आखिर में ये लड़की एक बैलून फुला लेती है और इस पर कुछ पुतले बैठा देती है। अब ये कुछ ऐसा लग रहा है जैसे कोई